एक बच्चा अपने दादाजी के साथ जंगल में लकड़ी बटोरने गया। अचानक उसे सुनहरी चमक वाला तोता दिखा। तोते ने मानो इंसानों जैसी बोली में कहा, मुझे बचाओ, शिकारी आ रहे हैं। बच्चे ने साहस दिखाकर तोते को छुपा दिया। अगले दिन बच्चे के खेत पर कीड़ों का झुंड आया। तब वही तोता पूरे झुंड के साथ आया और बच्चे के घर के खेत को खाने वाले कीड़ों से बचा लिया। दादाजी ने कहा, जंगल हमेशा उपकार लौटाता है। तोता रोने लगा क्योंकि आपने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।